पता है मानो ये यहाँ ऐसे बना के ऐसे लेटा के, हाँ ये आपने 2 फिंगर बनानी है जी। और इसको एक जगह पे 3 दफा मारना है इस तरह से, ठीक है ऐसे। फिर आपने दूसरी तरफ करना है, इससे स्टिल होता है और फिर बैक बैक भी आप अच्छे से कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। आप इसको आगे से अच्छा ऐसे भी कर सकते हैं कप से, ठीक है। ये इससे क्या होगा, जो बलगम होगा ना वो इसका निकल आएगा, ठीक है ना जाए। ऐसे पकड़ लेता हूँ, ठीक है जी। ऐसे किया, फिर ऐसे किया, फिर ऐसे किया, फिर दोबारा ऐसे किया और फिर इस तरह से ये आप बिठा के भी कर सकते हैं, लेटा के भी कर सकते हैं, उल्टा ऐसे भी बता रहा हूँ। यहाँ पे आप थोड़ा जोर दे सकते हैं और फिर कपिंग, जैसे कहते हैं कपिंग जी। अब इसको आराम मारा है, देखो ये रो नहीं रहा, हाँ, बहुत ये रोता बहुत है रिलैक्स सर रात में।